Very good morning to all. A very good morning to all. I, Dr. Ridhima Arya, on behalf of Faculty of Agriculture, MMDU Mulana, feels privileged to welcome all the eminent speakers, distinguished guests, faculty members, and dear students for the webinar on hydroponics, the future of farming. Hydroponics is the technique for growing plants in an inert medium like cocoa fiber, fed with a solution of macro and micronutrients. Nowadays, commercial scale hydroponic systems with automation are being operated at very larger scales. To discuss the scope and future prospects of hydroponics, we have three eminent speakers for the day. Dr. V.S. Pahal, Director, Department of Agriculture. He has a professional experience of more than 39 years in administration, research, management, academia, marketing and rural development. He holds a number of positions as former Dean and Professor, Faculty of Agricultural Sciences, SGT University, Gurgaon, former Director, School of Agricultural Sciences, Jaipur National University, Rajasthan, former advisor cum national consultant at Department of Agriculture, Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Government of India, former CEO, being director at Haryana State Seed Certification Agency, Government of Haryana, Panchkula. He also holds the position of former HOD, being professor at Department of Plant Pathology, College of Agriculture, HAU Hisar at Kolkathil. Then Mr. Dilip Kamboj, Dr. Dilip is working as an assistant professor in MM Institute of Computer Technology and Business Management. He has to his credit 7 copyrights by the Government of India and has published data set on mango leaf species at Kegel. He is guiding a number of PhD scholars which are working on different computers in the different topics in the computer field. His interests and expertise are in the fields like GPS, artificial intelligence, cloud computing, communication, and ad hoc mobile networks. He has also developed a very good model on the hydroponics. Mr. Gorik Balsing, he has the qualification of the MCA and has a 10-year experience in the computer science and more than 10 years for the working in hydroponics. He is doing research in hydroponics since 2010. He has done his first commercial project setup in the Punjab in NFT in 2013 and has also developed the first medicinal commercial project in hydroponics in Punjab. So we all welcome you and we start with the first speaker. There's a brief announcement that if the meeting ends of any person, he or she can rejoin at the same link. So I will welcome now Dr. V.S. Pahal sir to please continue with his presentation. Okay, thank you so much, Dr. Ridhima. Good morning to all the participants. I also welcome all the participants. All the participants on behalf of me and the Department of Agriculture, MMDU, Mulana. As Dr. Ridhima has told that I have to speak on hydroponics, although I am not expert on hydroponics, but I have some basic ideas on the hydroponics that I will share in a small presentation. So, Dr. Ridhima, please share the my 1 second PPT. Visible. Yeah. So this is the just introductory slides. Hydroponics, an alternative for farming. Before I will share the basics of the hydroponics, just I would like to discuss what is the need of alternatives for farming. So just we are facing some of the issues in agriculture since long back, and that is one of the unpredictable weather conditions like drought and floods. Sometimes Divya, stop this. Grain formation, sometimes the temperature increases to a suddenly and it affects the seed, it affects the grain formation. It also affects the yield of the crop. So that way
it will also decrease the food productions. Then polluted water systems. This water systems, different fungus, different bacteria, and microbes, and they create some problems like diseases, insects, pests, and that way they also, this also decrease the food production. Similarly, lack of irrigation facilities in India, as we at present only 40% of the cultivable land is under irrigation, and more than 60% of the cultivable land is under rain fed conditions. So we need to strengthen our irrigation facilities also, so that our food productions can be increased. Poor water management. So whatever the resources we have for irrigation, this water management is again not good. So because of this poor water management, again it affects the food production. Similarly, undernourished and overnourished crops, imbalanced use of fertilizer. Our farmers, sometimes they put very high dose of the fertilizer, and sometimes they give very little dose of the fertilizers. Both way it affects the food production of our food production of the crops. So all these factors are threat to our food security. And now the studies have already proved that hydroponics farming can have positive impact on food production. That's why today we are discussing this hydroponic system. Next, Dima. So this is basics of hydroponics. What is hydroponics? Hydroponic is simple technique of growing plants without soil using minerals and nutrient solutions. Plants can be grown in plain nutrient solution or in sterile substrates, therefore microbes free. Hydroponics uses less than 1/10 to 1/5 of the water used in, so it saves a lot of water. So in hydroponics, water is saved to a great extent. No weeds to deal with. Weeds jo hain wo bhi nahi aayenge, kyunki it grows in clean water, so there will be no problem of the weeds. Less space and higher yields, so it is grown vertically, less space is required, and yields are very high in comparison to the soil cultivation. Next, please. Plants grown in higher. These are some of the crops like tomato. You can grow under hydroponic system. Lettuce, bell pepper, cucumber, strawberries, watermelon, potato, and onion, and many more crops. Dr. Dilip and Guru Kripalji will tell you in detail. So many more crops can also be grown under hydroponic system. Next, Ridhima. So here it is the comparison of the yields. Yield wise, if you see in soil agriculture average per acre and hydroponics agriculture average per acre, if you see lettuce yield 9 to 10 tons in soil agriculture, whereas in hydroponics it is up to 300 to 400 tons. It's a big gap. Strawberries 20 to 25 tons, whereas in hydroponics it is 50 tons. In case of cucumber, it is 15 to 20 tons in soil agriculture. Tons. Bell pepper, it is 10 to 12 tons in soil, whereas in hydroponic it is 120 to 140 tons. In case of potato, it is 8 to 10 tons when we grow in soil, but when we grow in hydroponics, it is 60 to 70 tons. In cabbage, it is 60 tons, whereas in hydroponic it is 10 to 12 tons. So this is big difference. Next, kya ho raha hai?
So this is about market takers for hydroponics. So there is no fear, because in markets so many takers are there for hydroponic crops, as retail chains, private investors, hotel chains, fast food chains, processing food industry, railway, catering, NGOs, non-government organizations. So many NGOs are working, and they can take your produce very easily. Foreign retail companies, defense establishment, PP, public-private partners. So many companies are there in markets. Next. Yes, sir. Favorable factors for hydroponics. No. Back. Favorable factors for hydroponics farming in India. In Indian context, big growth market. High population, you know, in India is thickly populated, so will be more. Trend moving towards quality of food rather than price and quantity. As you know, that nowadays people are not worried about the price, they require quality products. Similarly, organic and getting preference. People will buy organic as well as quality food. Low cost labor. In India, labor is very, cost of the labor is low. So manpower is easily accessible, low cost to setting up and maintaining operations. Access to technology. Technology again is no problem in India now. Easy access to greenhouse and hydroponic technology. Easy access to fertilizer and IPM technologies. So far as knowledge is concerned, good knowledge of hydroponic methodologies, knowledge of market and customers, understanding of crop cycles, and this knowledge can be gained from various institutions, ICR institution, as well as state agricultural universities, as well as KVKs of the ICR. You will find everywhere in every district. So you can gain knowledge through training. So far as hydroponic farming is concerned, knowledge will not be any problem. So under Indian conditions, hydroponic farming has great future. Next, Ridhima. Karti, sir. This is benefits of the hydroponics, although I have discussed earlier also, but it is in details. No soil is needed for hydroponics. The water stays in this system and can be reused. It is possible to control the nutrition levels accurately. It is stable and provides high yields, hence economically viable. आपने देखा yield के जो कितने gaps हैं. When you grow in soil and when you grow in hydroponics, you will find big gap. So economically it is viable. Pest and disease are no problem when you grow hydroponically. Smaller growing area. आप जो है थोड़ा एरिया जो है ना, इसमें बहुत कम एरिया के अंदर यू कैन ग्रो लॉट ऑफ क्रॉप्स. द यील्ड विल बी टू मच. लेस वाटर एंड फर्टिलाइजर इज नीडेड. ईज ऑफ हार्वेस्टिंग बहुत आसानी से हो जाएगी. उसमें जो है फील्ड में जो है यू विल फेस डिफरेंट टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स, बट हियर हार्वेस्टिंग इज वेरी इजी. इट इज बेटर फॉर कंजम्पशन. क्वालिटी इज गुड, सो इट इज बेटर फॉर कंजम्पशन. Many times greater yields than conventional method, because hydroponically grown plants dip their roots directly into nutrient-rich solution. So naturally, the yield will be more because the balanced fertilization will be there. So yield will also be there. Next, please. Next, Ridhima. Karthi, sir. Just wait. Next. So just to conclude, in hydroponics, water is required and it saves water. And so water is life, very simple. Water is food and food is life. Hydroponics save water, environment friendly and capable to produce surplus food. So in India, it has great future. Next. Thank you so much. Thank you.
we have designed this deep water culture, so DWC. So in this snake you can see, so at left hand side you can see DWC, DWC system, deep water culture system. So in this system you can see air pump is so air pump is required for oxygen. So that is also which type of plant we can grow in DWC. So we can easily grow like basil, mint, lettuce and bell pepper. And which type of plant this system is not well suitable, like deep rooted plant and large plant. So in this type of plant we can face problem in DWC system. Ki agar aapke plant ki root bahut zyada rooted plant hai, plant bahut zyada large hai, so us type ke plant mein we can face problem in DWC system. So now ye abhi jo stain kar lena sir, kindly use the full screen. Okay full screen nahi hai. Yes ab now it is clear. Okay, next technique is that is the nutrient film technique, NFT. NFT and DFT, these are very two techniques. So these two techniques are very popular. So NFT, in nutrient film technique, there is a thin layer. Nutrient film technique, hum isko nutrient film technique, why we are saying that is a nutrient film technique, because in this technique there is a thin layer of nutrient. So that's why this technique is called a nutrient film technique. In this technique, water pump is required, air pump that is also required. You can see we in this system, so in this figure you can see that is the PVC pipe. So at that is the NFT channel, so NFT system. So in this system, so now these are the net pot. So in net pot we will grow the plant. So and this is the thin layer of the nutrient. So at one end we supply the nutrient to PVC pipe, and at the another end this is the drain tube. So hum jo nutrient hum plant ko denge isme abhi now with the help of this diagram, so with the help of this figure you can easily understand. So this is not NFT, this is DFT. This is DFT. So in this you can see ek end se jo ye top hai iska, so ek end se hum jo nutrition hai, न्यूट्रिशन सप्लाई करेंगे पीवीसी पाइप को, और दूसरे एंड से लास्ट में आके वो आपका रिजर्वायर जो टैंक है, न्यूट्रिशन टैंक है, उसमें आपका न्यूट्रिएंट आएगा. सो दैट मींस दिस इज द रिसाइकल ऑफ वाटर. सेम वाटर को जो आपका रिजर्वायर टैंक में वाटर है, आपने उसी वाटर को रिसाइकल किया, उसी वाटर को अगेन एंड अगेन यूज किया. तो In this benefit of this technique is that unbelievable, higher yield, you can produce higher yield. Yes, labor is required for this type of technique. So what is the main drawback of this NFT channel? The main drawback of this NFT channel is that in case of power cut and pump failure, agar aapka pump failure ho jata hai ya power electricity aapki chali gayi, aur us case mein आपका जो पूरा का पूरा सिस्टम है वो आपका डैमेज हो सकता है. इसमें आपके प्लांट है वो ड्राई हो सकते हैं, सूख सकते हैं, क्योंकि बिकॉज इसमें क्या है कि जो न्यूट्रिएंट है उसकी एक सिर्फ थिन लेयर है, जो विद द हेल्प ऑफ वाटर पंप यू आर सप्लाइंग इनटू द पीवीसी पाइप. अगर इलेक्ट्रिसिटी चली गई, पंप फेलियर हो गया, तो आपका पूरा का पूरा सिस्टम आपका फेल हो सकता है इन एनएफटी चैनल. So which type of plant you can grow, which type of crop you can grow in NFT channel? You can grow all leafy crop and herbs crops you can grow easily. And which type of plant it is not well suitable, that is the rooted plant. Agar kisi plant ki root bahut zyada large hai, theek hai, ya jo jaise aap अगर हम बात करें बोटल गार्ड के प्लांट की, जब आपका प्लांट एक लार्ज स्केल पे होगा तो उसमें जो उसकी रूट है, रूट बहुत ज्यादा बड़ी हो जाएंगी, और वो आपके जो एनएफटी मींस जो पीवीसी पाइप है उस पाइप को चोक कर सकती है, मतलब आपके पाइप को ब्लॉक कर देंगी.
So for this type of crops, this is not well suitable. Yes, now these are hydroponic equipment like net pot, PVC pipe, water pump, air pump, net shed, cockpit, seedling tray. Seedling tray is also required. So then next is pH meter and TDS meter. So pH meter and TDS meter, these two, pH meter is required to monitor the pH level of the water. ठीक है, जो TDS है, TDS से आप अपने न्यूट्री है, क्योंकि आपको डेली जो डेली है उसका पानी का TDS एंड pH जो लेवल है उसको चेक करना है कि कहीं आपका TDS कम नहीं है, मतलब TDS आपका कम नहीं होना चाहिए ना ज्यादा होना चाहिए. जो आपका pH है, pH लेवल आपने मेंटेन करके रखना है. अगर pH लेवल आपका कम हो गया या pH लेवल आपका इंक्रीज हो गया तो आपका जो सिस्टम है उसमें प्रॉब्लम आएगी. तो दीज आर हाइड्रोपोनिक इक्विपमेंट. So next, this is nutrient needed for the plant life. So you can see, so for any plant, 16 nutrient are required. Agar ek healthy grow, matlab ek plant ke liye 16 nutrient hai, uski requirement hai. So you can see these are 16 nutrient. First three nutrient, jo plant hai, jo first three nutrient hai like carbon, hydrogen and oxygen. It takes from the atmosphere. एटमोस्फेयर से वो ये तीन न्यूट्रिएशन लेगा. जो नेक्स्ट जो न्यूट्रिएंट है इसको डिवाइड किया गया, दैट इज द मेन न्यूट्रिएंट. नेक्स्ट इज सेकेंडरी न्यूट्रिएंट एंड लास्ट वन इज माइक्रो न्यूट्रिएंट. सो मेन न्यूट्रिएंट आर NPK, नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम. सो व्हाट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ दीज थ्री न्यूट्रिएंट NPK. NPK, अब अगर आप NFT जब जो आपने अपने प्लांट को NFT चैनल में या जो आपका DFT चैनल है उसमें जैसे ही शिफ्ट किया, अब इनिशियली जो प्लांट की स्टेजेज है, देयर आर थ्री स्टेजेज ऑफ एनी प्लांट. फर्स्ट वन इज जब प्लांट आपका ग्रोइंग स्टेज में होगा, जब आपका सेकंड स्टेज प्लांट की होगी फ्लावरिंग स्टेज, एंड जो लास्ट स्टेज प्लांट की होगी दैट इज फ्रूटिंग स्टेज. सो इन अगर वेजिटेटिव ग्रोथ आप चाहते हो प्लांट की जैसे इनिशियली, तो आपको जो नाइट्रोजन है, सो नाइट्रोजन मींस दैट इज यूज फॉर वेजिटेटिव ग्रोथ ऑफ प्लांट. सेकंड इज फास्फोरस, दैट इज यूज फॉर फ्लावरिंग. इन फ्लावरिंग स्टेज में आप फास्फोरस का यूज करोगे, ठीक है, उसकी जो क्वांटिटी है, मतलब आपने NPK के भी कोड है जैसे 19-19-19 मींस नाइट्रोजन 90, फास्फोरस दैट इज ऑल्सो 90 एंड पोटेशियम दैट इज ऑल्सो 90. सो इनिशियली जो वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन पे फोकस रहेगा, फ्लावरिंग के लिए आप पोटेशियम पे फोकस करोगे, और जो फ्रूटिंग स्टेज है उसके लिए जो फ्लावरिंग के लिए आप फास्फोरस पे फोकस करोगे, और जो फ्रूटिंग स्टेज है उसके लिए आप पोटेशियम को यूज करोगे, उस पर फोकस रहेगा. So these are secondary nutrient and last one, these are the micro nutrient. Basically, जो hydroponic के लिए nutrient का जो chapter है, that is, मतलब अभी in this seminar, we can't cover the detail, in detail, this nutrient को हम detail में cover नहीं कर सकते, but this is the basic कि आपको ये जो 16 nutrient है, ये एक plant की growth के लिए चाहिए, जिसमें से जो फर्स्ट थ्री है वो एटमोस्फेयर से आपका प्लांट लेगा. उसके बाद NPK, जो नाइट्रोजन फास्फोरस, NPK नाइट्रोजन फास्फोरस और पोटेशियम, फिर सेकेंडरी न्यूट्रिएंट और माइक्रो न्यूट्रिएंट. ये आपने यूज कैसे करना है कि जब आपका प्लांट जैसे ही आपने NFT चैनल में आपने प्लांट, जैसे आपका प्लांट 1 इंच या 2 इंच का प्लांट है, ठीक है, अभी मतलब प्लांट की ग्रोथ स्टार्ट हुई है, तो उस टाइम पे जो आपका मेन न्यूट्रिएंट है, ठीक है, तो आपने क्या करना है कि TDS, जो हमारा TDS होता है, जो टैंक है उसमें जो TDS है वो हमने कम रखना है स्टार्टिंग में. सपोज करो कि हमने TDS को स्टार्ट किया 100 से, उसके बाद जैसे जैसे आपका प्लांट ग्रो करेगा तो हमने TDS को इंक्रीज करना है.
टीडीएस को हम धीरे धीरे करके इंक्रीज करेंगे। ये जस्ट लाइक एक चाइल्ड की तरह की, जैसे एक चाइल्ड है, चाइल्ड की जो स्टार्टिंग में जो उसकी डाइट है, न्यूट्रिएंट आर द डाइट फॉर द प्लांट, स्टार्टिंग में जो चाइल्ड है उसकी डाइट कम होगी, ऐसे ही जो प्लांट है जब आपका स्टार्टिंग फर्स्ट एज में होगा तो उसकी डाइट आप क्या होगी, कम होगी। फिर धीरे धीरे करके आपने जो टीडीएस को इंक्रीज करना है, तो नेक्स्ट इज दैट इज टीडीएस, दैट इज व्हाट इज टीडीएस, दैट इज द डिसॉल्व्ड सॉलिड्स इनसाइड वाटर आर कॉल्ड टीडीएस। तो अभी टीडीएस के बारे में मैंने बताया कि जब आपका प्लांट इनिशियल स्टेज पे होगा तो उसमें जो टीडीएस है कि वो आपका कम रहेगा, क्योंकि हम हाइड्रोपोनिक में बेसिकली जनरली वी यूज आरओ वाटर। जो आरओ वाटर है, आरओ वाटर का हमने सपोज करो कि हमने जो टीडीएस है आरओ वाटर का, उस टाइम पे इनिशियली द टीडीएस ऑफ आरओ वाटर दैट इज 50 के बाद आप हमने उसमें जो प्लांट है, प्लांट को धीरे धीरे करके जो ग्रोथ है उसकी स्टार्ट होगी, तो हमने उसका टीडीएस इंक्रीज किया सपोज करो कि 150। तो 150 के बाद हमने 10 डेज के बाद फिर धीरे धीरे नेक्स्ट 10 डेज, फिर देन नेक्स्ट 10 डेज या नेक्स्ट 5 डेज वी विल इंक्रीज द टीडीएस। सो हर प्लांट का एक टीडीएस लेवल होता है कि जैसे जो लीफी वेजिटेबल है उसका टीडीएस आपका 500 से 700 के बीच में होना चाहिए। अगर टमाटो की बात करें तो उसका मैक्सिमम टीडीएस आपका 1600 या 1700 या 2000 टीडीएस तक जा सकता है, ठीक है। तो वो एक मतलब टेबल है कि जिसके बिहाफ पे हम मतलब हर प्लांट की एक न्यूट्रिशन वैल्यू वो अलग है, हम उसी के बेसिस पे हम न्यूट्रिशन उसको जो टीडीएस है उसी के अकॉर्डिंग हमने उसका इंक्रीज और डिक्रीज करना है। सो टीडीएस इज रिड्यूस और इंक्रीज अकॉर्डिंग टू द ग्रोथ ऑफ द प्लांट। आपने प्लांट की ग्रोथ के अकॉर्डिंग ही टीडीएस को इंक्रीज और डिक्रीज करना है, मतलब इंक्रीज करना है। पीएच जो टीडीएस है एंड पीएच दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन हाइड्रोपोनिक। जो पीएच है, पीएच को मेंटेन करना, जैसे अभी सर ने भी बताया था कि पीएच को मेंटेन करना दैट इज आल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपके टैंक का जो टैंक है, टैंक में जो न्यूट्रिशन है, अगर उसका पीएच अगर आपका 5.5, हम जो जनरली मान के चलते हैं कि जो आपका पीएच होना चाहिए वो 5.5 से 6.5 के बीच में होना चाहिए। अगर आपका टीडीएस इससे कम, सॉरी पीएच इससे कम है या पीएच आपका 6.5 से ज्यादा है तो आपने उसको मतलब अगर 5.5 से कम है तो उसको इंक्रीज करना है, अगर 6.5 से ज्यादा है तो उसको डिक्रीज करना है। तो पीएच को आपने पीएच मीटर की हेल्प से यू कैन सी, यू कैन मॉनिटर योर पीएच लेवल ऑफ योर टैंक, उसी के बेसिस पे आपने पीएच को इंक्रीज मतलब पीएच को मेंटेन करके रखना है। देन नेक्स्ट इज वाटर टेम्परेचर। अभी सर ने बताया कि जो मेन जो हमारे जो टैंक है में हाइड्रोपोनिक में मेन प्रॉब्लम आती है जब आपकी समर, जैसे जून के महीने में गर्मी ज्यादा होगी तो उस गर्मी में जो आपका वाटर टैंक है, जो उसका पानी है, उसका पानी आपका बहुत गर्म और उसका जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो आप तो आपके जो प्लांट है वो न्यूट्रिशन को ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे टैंक से, तो वो जो न्यूट्रिशन है न्यूट्रिशन को ले नहीं पाएगा तो आपका जो प्लांट है उसकी ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पाएगी। Then next is this is hydroponic vertical setup. This is hydroponic vertical setup. So in this setup, you can see there are number of 96 plant. Pipe size that is PVC pipe इसमें use किया गया है. So the size of PVC pipe is that is 4-inch PVC pipe इसमें use किया हुआ है. Net port जो हमने use किया है इसमें that is 3-inch water pump जो water pump है वो आपका 40 वाट का जो वाटर पंप है इसमें यूज किया हुआ है।
अब डिपेंड करता है कि अब जैसे इसमें जो वाटर पंप है वो हमने 40 वाट का यूज किया, मतलब जो नॉर्मली अगर आपका सेटअप छोटा है तो इसके लिए आप जो वाटर पंप है नॉर्मली आप जो कूलर की मोटर है, पानी की जो मोटर होती है वो आप यूज कर सकते हो। अब इसमें दो टाइप की मोटर आपके पास आएंगी, फर्स्ट वाली 18 वोल्ट और दूसरी रहेगी 40 वोल्ट। जो 18 वोल्ट की मोटर है वो आपका 4 फीट है उस हाइट तक वो आपका पानी जो वाटर है वाटर को सप्लाई कर सकती है, और जो 40 वोल्ट की मोटर है वो आपका 6 फीट तक की हाइट तक आपका पानी लेके जा सकती है। तो आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग जितना आपका जो NFT चैनल है या DFT चैनल है उसका जो साइज है, कितने नंबर ऑफ प्लांट उसमें है, उसके साइज के अकॉर्डिंग यू कैन चूज द वाटर पंप। नेक्स्ट इज हाइड्रोपोनिक, हाइड्रोपोनिकली ग्रोन क्रॉप। सो दिस टाइप ऑफ क्रॉप वी कैन इजिली ग्रो इन हाइड्रोपोनिक। वैसे तो हम हर टाइप की क्रॉप हाइड्रोपोनिक में ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। अब नाउ अभी मैं आपको जो बता रहा हूँ इसमें दीज आर रिकमेंडेड ग्रोइंग टेक्निक। अब जैसे इसमें दीज टू टाइप ऑफ क्रॉप, फर्स्ट वन इज कुकम्बर, सीडलेस कुकम्बर और मस्कमेलन। सो इन दो टाइप की क्रॉप के लिए विच सिस्टम इज बेटर या विच टेक्निक इज रिकमेंडेड। सो मैं इसके लिए आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपके पास कुकम्बर या मस्कमेलन आप हाइड्रोपोनिकली करना चाहते हो तो उसके लिए यू कैन गो फॉर दीज टू टेक्निक, टच बकेट एंड ग्रो बैग। बिकॉज जो इनकी रूट है, जो इन दो क्रॉप्स जो इसमें दिखाई हुई है क्रॉप कुकम्बर एंड मस्कमेलन, सो इनकी जो रूट है वो आपकी बहुत लार्ज रूट होंगी। अगर आप ये क्रॉप NFT चैनल में करोगे तो उसमें प्रॉब्लम क्या रहेगी कि इसकी रूट बड़ी होने की वजह से जो आपका NFT चैनल है PVC पाइप है वो आपका ब्लॉक हो सकता है। बट यू कैन इजिली ग्रो दीज क्रॉप इन डच बकेट एंड ग्रो बैग। नेक्स्ट, सो फॉर दीज टाइप ऑफ क्रॉप लाइक ब्रिंजल टोमेटो, चेरी टोमेटो, रेड चेरी टोमेटो एंड बेल पेपर, सो दिस टाइप ऑफ क्रॉप यू कैन गो फॉर डच बकेट, ग्रो बैग एंड ग्रो बैग एंड डच बकेट यू कैन ऑल्सो यूज फॉर क्रॉप। अगर आपको स्ट्रॉबेरी की क्रॉप करनी है तो उसके लिए कौन सी टेक्निक यू कैन गो फॉर विच टेक्निक। स्ट्रॉबेरी के लिए आप NFT चैनल और DFT चैनल में भी स्ट्रॉबेरी की क्रॉप आप ले सकते हो, कर सकते हो। बट जो रिकमेंडेड टेक्निक है इसके लिए, अब उसके लिए यू कैन यूज ग्रो बैग। ग्रो बैग में क्या होता है कि आपका जो ग्रो बैग है एक बैग है जिसमें आपका कोकोपीट होगा और विद द हेल्प ऑफ ड्रिप सिस्टम वाटर सप्लाई न्यूट्रिएंट सप्लाई किया जाएगा। सो दिस इज एट राइट हैंड साइड जो आपको ये टेक्निक दिखाई हुई है, दैट इज द टेबल टॉप कल्टीवेशन, दैट इज फॉर स्ट्रॉबेरी। टेबल टॉप टेक्निक है स्ट्रॉबेरी के लिए, वर्टिकल हम इसमें कर सकते हैं और यू कैन ऑल्सो यूज दिस टाइप ऑफ सिस्टम। नेक्स्ट रिकमेंडेड टेक्निक फॉर दीज आर लीफी वेजिटेबल। जितनी भी ऑल लीफी वेजिटेबल के लिए, मतलब अब विदाउट एनी सेकेंड थॉट यू कैन गो फॉर NFT एंड DFT चैनल। जितनी भी आपकी हर्बल हैं, हर्ब्स हैं और आपकी लीफी वेजिटेबल हैं, विदाउट एनी सेकेंड थॉट यू कैन गो फॉर NFT एंड DFT चैनल। नेक्स्ट, दीज आर कॉमर्शियल हाइड्रोपोनिक सेटअप्स। सो इन दिस यू कैन सी एट राइट हैंड साइड दिस इज द सेटअप ऑफ कुकम्बर। अब ये जो सेटअप है ये 1 एकड़ में है कुकम्बर का, जो इसमें NFT चैनल DFT चैनल में हमने जो ये कुकम्बर है, मतलब ये 1 एकड़ में आपका। सो दीज आर कॉमर्शियल हाइड्रोपोनिक सेटअप्स एंड दीज आर लाइव हाइड्रोपोनिक मॉडल। सो यू कैन सी कि दिस इज टोमेटो इन फ्लावर, सो फ्लावर और ईच टाइप ऑफ क्रॉप यू कैन डू इन हाइड्रोपोनिक। So thanks. Yes. Thank you, Dr. Dilip. Thank you so much. Thank you, sir. Agar koi query hai regarding this, so student can ask. Vidhima, ma'am. Tell in the chat box, or you can raise your hand.
students, you can ask your queries if you have. Most students, PH related queries. Students, yes, PH. Students, पूछिए भाई जो है, this is very important topic. Students, if you have any doubts, you can raise the hand. Sir, hello. एक question है sir के, sir एक question है कि sir PH sir उसका कब कब हम check करेंगे sir, कितने मतलब दिन का हम gap लेंगे या फिर कैसे मतलब क्या करेंगे उसके बारे में? नहीं सही है at the end of day, at the end of day you can check the pH level of the water tank. pH every day sir, every day करना पड़ेगा. Every day आपको देखो जो आपका automation system है, hydroponic में भी आपके कई type के system आते हैं. एक fully automated hydroponic है. automated hydroponic में क्या है कि उसमें pH TD मतलब जो pH है उसमें आपको बार बार check करने की requirement नहीं होती क्योंकि वो automatic है. उसमें ऑटोमेटिकली आपको बताएगा कि ये आपका पीएच है मीटर पे कितना पीएच है, इतना टीडीएस है, इतना वाटर का जो टेम्परेचर है, इतना आपका टेम्परेचर है, इतना आपकी ह्यूमिडिटी है, लाइक दैट. अगर आपके पास ऑटोमेटेड सिस्टम नहीं है, मैनुअल सिस्टम है, तो आपको डेली अपने जो टैंक है उसका जो वाटर है उसका आपको पीएच चेक करना पड़ेगा कि ताकि आपका पीएच कम या ज्यादा तो नहीं है. There is a question from the student that the plants which are grown in pipes, how can the roots can be controlled then? Growth of the roots probably. Yes. अब जो हमारा NFT channel है और DFT channel है, ठीक है. अगर हमें लगता है कि जैसे अभी मैंने आपको बताया कि लीफी वेजिटेबल है, लीफी वेजिटेबल की जो रूट है वो इतनी ज्यादा नहीं होगी कि वो आपके NFT channel और DFT channel को चोक कर दे, ब्लॉक कर दे, ठीक है. तो अभी मैंने आपको बताया कि विच टाइप ऑफ क्रॉप के लिए आपका कौन सा सिस्टम वेल सुटेबल है. अगर आपकी लीफी वेजिटेबल है तो यू कैन गो फॉर एनएफटी एंड डीएफटी चैनल, ठीक है. अगर आपको लगता है कि आपका प्लांट की रूट बहुत बड़ी है, जैसे अब मैं बोटल गार्ड की बात करें, तो बोटल गार्ड क्या है कि जब इसकी मतलब इसकी रूट जब बड़ी होंगी तो इसके लिए आप ग्रो बैग या दूसरी जो हमारी जो टेक्निक्स है आप उस पर जा सकते हो, ठीक है. वो डिपेंड करता है, इट्स टोटली डिपेंड ऑन कि विच टाइप ऑफ क्रॉप जो आप हाइड्रोपोनिकली आप कर रहे हो, ठीक है. अगर लीफी वेजिटेबल के लिए विदाउट एनी सेकंड थॉट आप एनएफटी और डीएफटी चैनल को आप प्रेफर करो, ठीक है. अब जो प्लांट आपके स्मॉल हैं, जैसे लीफी वेजिटेबल में आप स्पिनेक की बात करें, मिंट की बात करें, या आपकी लेट्यूस की बात करें, उनकी रूट इतनी ज्यादा नहीं होगी कि आपका प्लांट जो आपका एनएफटी चैनल है वो चोक हो जाए, वो आपको देखना पड़ेगा. One more question. Hydroponics can be set in a home garden also? Yeah, can you? Yeah, the hydroponics can be set up in a home garden. Yes, yes. अभी जो मैंने अभी आपको 96 plant का जो setup मैंने आपको दिखाया, that is a 96 plant. आप वो depend करता है, ठीक है. It can be a मतलब उसमें 10 plant का भी एक setup हो सकता है. 5 प्लांट का भी सेटअप हो सकता है, 2 प्लांट का भी सेटअप हो सकता है, ठीक है. इट कैन बी अ 20 प्लांट का भी सेटअप हो सकता है और आपका 1000 प्लांट का भी सेटअप हो सकता है. तो आप जितना आपका स्पेस है, जितने आप अपने स्पेस के अकॉर्डिंग वो सेटअप, उतना सेटअप आपका तैयार हो सकता है स्पेस के अकॉर्डिंग. जो कंसल्टेंट है वो आपके स्पेस के अकॉर्डिंग उतना ही सेटअप आपको तैयार कर देंगे, ठीक है. कि इसमें इतने प्लांट का सेटअप तैयार हो सकता है, इतना वर्टिकल हो सकता है या हॉरिजॉन्टल लगा सकते हो आप, क्योंकि जो वर्टिकल जो आपका हाइड्रोपोनिक है उसमें हम वर्टिकली भी कर सकते हैं और हॉरिजॉन्टल भी कर सकते हैं. स्पेस के अकॉर्डिंग यू कैन मतलब अगर आपको लगता है कि आपके पास थोड़ा स्पेस है तो आप 50 प्लांट का सेटअप लगा लीजिए, आप 100 प्लांट का सेटअप लगा लीजिए. अगर आपको कॉमर्शियली जाना है, कॉमर्शियली के लिए फिर आपको बड़े सेटअप पे जाना पड़ेगा. Okay. Sir, out of the system which you have told, different types, which one is the best and efficient? देखो हर की एक अपनी एडवांटेज है, हर की एक अपने डिसएडवांटेज है. जो हमने अभी टेक्निक डिस्कस की एनएफटी डीएफटी, ठीक है. एनएफटी और डीएफटी तो ऑलमोस्ट आपका सेम ही है, बट द मेन डिफरेंस इन एनएफटी एंड डीएफटी इज दैट जो आपका एनएफटी है उसमें पाइप में जो पीवीसी पाइप है उसमें थोड़ा सा स्लोप रहेगा, बट जो आपका डीएफटी है, डीएफटी में क्या है कि आपका पाइप बिल्कुल मतलब एक
आपका पाइप फिक्स होगा, प्लेन होगा लाइक दैट, तो उसमें क्या होगा, जो आपका डीएफटी है, डीएफटी में जो आपका न्यूट्रिएंट है 3 inch या 2 inch न्यूट्रिएंट उसमें रहेगा। क्योंकि एनएफटी की जो मेन प्रॉब्लम थी, एनएफटी की मेन प्रॉब्लम क्या थी कि अगर इलेक्ट्रिसिटी या पावर कट के केस में आपका जो वाटर पंप है आपका फेल हो जाए या इलेक्ट्रिसिटी आपकी चली जाए, तो उस केस में आपकी थोड़ी देर में आपके प्लांट सूख जाएंगे। बट इन केस ऑफ डीएफटी, डीएफटी में क्या है कि आपके जो पाइप है उसमें 3 inch तक न्यूट्रिएंट रहेगा। अगर आपका पावर कट हो जाता है या वाटर पंप आपका खराब हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है, उस केस में क्या है कि उस केस में भी आपका प्लांट सर्वाइव करेगा, मतलब 12 आर तक, 10 आर तक, और 10 आर के बाद आप बैकअप यूज करके इलेक्ट्रिसिटी का या मतलब आप उस प्रॉब्लम को रिजोल्व कर सकते हो, मतलब उसमें प्लांट। और दूसरी चीज, हर उसके लिए अलग अलग टेक्निक्स हैं कि जैसे एनएफटी और डीएफटी लीफी वेजिटेबल के लिए वेल सुटेबल है, ठीक है। तो अगर अगर हम बात करें, यस ओके सर, वेरी नाइस सर, वेरी गुड। अच्छा डॉक्टर, यस डॉक्टर दिलीप, जस्ट समथिंग मोर, स्टूडेंट्स की इंफॉर्मेशन के लिए जस्ट आई वुड लाइक टू ऐड, स्टूडेंट्स जस्ट वी आर गोइंग टू establish this hydroponic setup here in the university campus, and Dr. Dilip is associated with that project. Very soon we will submit this project to the university authorities, and hopefully it will be approved and will establish it within next 2 months. Dr. Dilip, can you give some highlights about this project in university, because it will act. हाँ, अब बताइए। सर एक क्वेश्चन है सर, सर एक क्वेश्चन ये है कि सर हाइड्रोपोनिक्स जो किया जाता है सर, वो एक नेट के अंदर किया जाता है सर, एक चार से नेट घिरा है रहता है सर, तो उस अंदर में सर जो हम प्लांट लगाएंगे सर, तो पोलिनेशन के लिए सर वो मतलब इंसेक्ट वगैरह कुछ सर किसी का रिक्वायर्ड होगा सर? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, देखो उसके लिए जो अभी आपने जो क्वेश्चन किया है कि जब हम हाइड्रोपोनिकली हम जो वेजिटेबल्स है या क्रॉप ग्रो करते हैं वो हम मतलब ग्रीन हाउस का यूज करके या पोली हाउस का यूज करके करेंगे, तो उसमें जो अभी हमने बात की जैसे कुकम्बर की, कुकम्बर आपका था सीडलेस कुकम्बर, ठीक है। अब जो सीडलेस कुकम्बर होते हैं उसमें पोलिनेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, और जिन प्लांट्स के लिए पोलिनेशन की रिक्वायरमेंट है उसके मेथड्स अलग हैं, उसके मेथड्स अलग हैं कि वो पोलिनेशन के लिए हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, उसका प्रोसेस अलग है। और अभी एक जो इसमें क्वेश्चन आया था अभी कि अभी एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन किया था कि जो हमारा जो हाइड्रोपोनिक है, ठीक है, उसकी जो कॉस्ट है वो कॉस्ट मतलब क्या रहेगी, कैसे रहेगी। जो कॉस्ट है, कॉस्टली कॉस्ट आपकी इस पे भी डिपेंड करती है कि आपका जो क्लाइमेट है, जिस एरिया में आप रह रहे हो वहाँ पे जो क्लाइमेट कंडीशन आपकी कैसी है। कि जैसे सपोज करो कि इफ यू आर लिविंग इन हिमाचल, हिमाचल में जो टेम्परेचर है आपका वो एक नॉर्मल होता है, वहां पे आपका गर्मी ज्यादा नहीं होगी, ठीक है। तो हिमाचल उस हिल स्टेशन पे या हिल एरिया में विदाउट एनी ग्रीन हाउस, विदाउट एनी सेट नेट, वी कैन ग्रो क्रॉप्स हाइड्रोपोनिकली। बट अगर हमारा जो टेम्परेचर है कि अगर सपोज करो कि हरियाणा में या दिल्ली में जहाँ पे टेम्परेचर आपका 40 डिग्री सेल्सियस है या 50 डिग्री सेल्सियस है या 44 डिग्री सेल्सियस है, तो वहां पे हमें कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट की रिक्वायरमेंट होगी। तो जो आपका कॉस्ट है हाइड्रोपोनिक की, इस क्लाइमेट कंडीशन पे भी डिपेंड करती है, क्लाइमेट कंडीशन पे। अगर हमें कि उसके लिए अगर दिल्ली में कोई सेटअप करना है तो हमें वहां पे पोली हाउस, और पोली हाउस भी वो पोली हाउस जिसमें आपका मतलब कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट हमें चाहिए, तो उस कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट की भी कॉस्ट होगी। और अगर हमें सपोज करो कि हमारे यहाँ पे हम हिमाचल में हिल एरिया में हाइड्रोपोनिकली क्रॉप ग्रो करना चाहते हैं, तो वहाँ पे जो टेम्परेचर है, अगर टेम्परेचर आपका कम है तो वहाँ पे हमें इस मतलब पोली हाउस की या इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, तो वहाँ से जो आपकी क्रॉस कटिंग है, जो कॉस्ट है आपके सेटअप की, वो रिड्यूस हो जाएगी। और भी बहुत सारे मेथड्स हैं टू रिड्यूस द कॉस्ट ऑफ हाइड्रोपोनिक।
चलिए बहुत बढ़िया डॉक्टर दिलीप, उस पे भी जो हम प्रोजेक्ट करेंगे, वुड यू लाइक टू थ्रो सम लाइट ऑन दैट प्रोजेक्ट आल्सो? बच्चों को थोड़ा सा बताएंगे कि किस तरीके से हम जो है यहाँ एस्टेब्लिश करेंगे। हाँ जी सर, वन सेकंड, इफ द मीटिंग एंड्स यू ऑल नीड टू जॉइन अगेन ऑन द सेम लिंक सर, प्लीज कंटिन्यू। ओके सर, मैं ब्रीफ कर रहा हूं कि अभी फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रीफली आप। हाँ जी, सो हम यूनिवर्सिटी में सर से, जैसे ही सर से मेरी बात हुई थी डायरेक्टर सर से, तो डायरेक्टर सर ने मोटिवेट भी किया और उन्होंने मतलब यहाँ पे एग्रीकल्चर लैंड भी है तो हम यहाँ पे हाइड्रोपोनिक सेटअप हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे यूनिवर्सिटी कैंपस में। तो उसके लिए हम फर्स्ट जो इसके मॉडल है, डिफरेंट मॉडल है हाइड्रोपोनिक के, लाइक हॉरिजॉन्टल मॉडल और एनएफटी डीएफटी के जो है वर्टिकल मॉडल, ठीक है, और भी जो मॉडल हैं इसके, हम वो यहाँ पे सेटअप करेंगे ताकि प्रैक्टिकल एक्सपोजर हो स्टूडेंट के लिए। और स्टूडेंट मतलब हम वहाँ पे स्टूडेंट को ये दिखाएंगे कि आपने कैसे सीड को प्रिपेयर करना है, कब सीड को एनएफटी चैनल में आपने शिफ्ट करना है, ठीक है, और भी जो प्रैक्टिकली मतलब टोटली जो प्रैक्टिकल नॉलेज होगी वो स्टूडेंट वहाँ से मतलब जब इंस्टॉल कर देंगे तो वहाँ से उसको मिलेगी। तो प्रैक्टिकली उस टाइम पे हम सब आपको बताएंगे। सो अभी हमारा जो मेन पर्पज है, अभी हम एक जैसे 500 स्क्वायर मीटर में या 800 स्क्वायर मीटर में हम ये सेटअप इंस्टॉल करेंगे। जस्ट एक डेमोस्ट्रेशन यूनिट जो है ना, वी विल स्टार्ट फ्रॉम ए डेमोस्ट्रेशन यूनिट एंड देन वी विल एक्सपेंड इट एट कमर्शियल स्केल आल्सो, बट फर्स्ट वी विल स्टार्ट एट डेमोस्ट्रेशन लेवल सो दैट स्टूडेंट्स कैन लर्न प्रैक्टिकली कि व्हाट इज द हाइड्रोपोनिक सिस्टम एंड हाउ इट वर्क्स, ठीक है ना। और उसमें बिकॉज आप नॉट ओनली हाइड्रोपोनिक्स, वी विल सेट अप डिफरेंट यूनिट्स, मशरूम बी कीपिंग, डेयरी, ऑल दीज यूनिट्स विल बी सेट अप हेयर इन दी एट एग्रीकल्चर फार्म इन MMDU कैंपस। सो स्टूडेंट्स काइंडली आस्क द क्वेश्चंस टू गुरु कृपाल सिंह एंड डॉक्टर दिलीप, यू काइंडली कंटिन्यू। रिधिमा? Yes, students, you can ask your queries. Are you sure? Sir, आपने जो बोले सर के मतलब जैसे सर के हिमाचल प्रदेश में जैसे के मतलब हाइड्रोपोनिक्स जो करते हैं सर विदाउट ग्रीन हाउस सर, तो वहाँ पे सर विदाउट ग्रीन हाउस जो करेंगे सर, आप जो बोले सर कि वो क्लाइमेट पे डिपेंड करता है सर, वहाँ पे तो डिजीज भी फैलने का तो सर कुछ चांस बनता है सर, इंसेक्ट वगैरह या कुछ, उसके लिए क्या कैसे? हाँ वो देखो, इट्स टोटली डिपेंड ऑन द कि आपका जो एरिया है, लोकेलिटी है, उसके ऊपर बहुत सारी चीजें डिपेंड करती है। अभी मैंने बताया कि अभी जो हिल स्टेशन पे हैं, हिल स्टेशन पे भी बहुत जो लोग हैं हाइड्रोपोनिक जो कर रहे हैं वो मतलब विदाउट ग्रीन हाउस सेट नेट के, अगर आपको लगता है कि इंसेक्ट्स हैं और इंसेक्ट्स का डर है वहां पे, ठीक है, तो अभी मैंने जस्ट मैं अभी करनाल में रह रहा हूँ, करनाल में मैंने विदाउट एनी ग्रीन नेट, विदाउट एनी सेड नेट आई ग्रो, मतलब मैंने यहाँ पे जो वेजिटेबल्स है मैं ग्रो कर रहा हूँ, ठीक है। बट रिकमेंडेड क्या है कि हाइड्रोपोनिक के लिए आपका जो ग्रीन हाउस है वो होना चाहिए ताकि आप अपनी क्रॉप को इंसेक्ट से मतलब इंसेक्ट से बचा सको, अदरवाइज उसका अटैक होगा। आप आपके घर में अभी अगर कोई सेटअप है तो आप उसको शो कर, आप अभी दिखा सकते हैं क्या बच्चों को प्रैक्टिकल? यस सर, आई कैन शो, मैं अभी आप काइंडली वो दैट विल बी मोर इफेक्टिव, आप अगर उसको दिखा दें तो दैट विल बी बेटर ताकि स्टूडेंट्स को थोड़ा क्लैरिटी हो जाए। ठीक है, मैं दिखा देता बेटा, आप लोग तभी अनम्यूट करें जब आपको क्वेरी करनी हो, ठीक है, अदरवाइज प्लीज स्पीकर्स बंद रखिए अपने। नहीं मैम, कभी कभी कट जाता है मैम, इसीलिए थोड़ा सा। हाँ शहबाज, आपकी क्वेरी हुई तो उसमें पूछना चाहते हैं मैम। विजिबल मैम,
नो सर, विजिबिलिटी नहीं है सर. ओके, थोड़ा फोकस फोकस करिए थोड़ा सा. एक वन मिनट सर, वन मिनट. इट्स विजिबल अब. अब नाउ इट इज इट्स विजिबल ना. यस सर. देखिए भाई बच्चों, देखिए ये डॉक्टर साहब जो हैं, डॉक्टर दिलीप जो हैं, इन्होंने अपने घर पे ही सेटअप किया हुआ है. आप देखिए कितना कितना मतलब जो है ना, अच्छी तरह से इन्होंने सेटअप किया हुआ है. और क्या ग्रो कर रहे हैं डॉक्टर साहब, यू काइंडली टेल द स्टूडेंट्स. सर इसमें जो अभी मैंने शिमला मिर्च है सर, नॉर्मल है सर, ग्रीन का इसमें और आपका पेन है और सेमी का पेन. और ये आपका राउंड राउंड द ईयर चलता है. नहीं ये सर एक्चुअली डिपेंड करता है, अभी जो जैसे ये क्रॉप खत्म होगी, जैसे हार्वेस्टिंग हो जाएगी, तो उसके बाद वी कैन चेंज द प्लांट. साल भर आपका मतलब क्रॉप रहती है कोई ना कोई. हाँ सर, जैसे इनकी हार्वेस्टिंग होगी तो आप रिक्वायरमेंट है, हर फैमिली की रिक्वायरमेंट क्या है कि हर कोई चाहता है कि वो पेस्टिसाइड फ्री वेजिटेबल यूज करे खाए. ठीक है, तो अगर पेस्टिसाइड फ्री वेजिटेबल आपको अपने ही घर में, अब मेन जो इस मॉडल का मेन जो एडवांटेज है कि मान लो सपोज करो कि आप किसी फ्लैट में रहते हो और उस फ्लैट में आपके पास स्पेस कम है और उस स्पेस में आपको वेजिटेबल ग्रो करनी है. हम मिट्टी को उस फ्लैट में 10 स्टोरी पे हम नहीं ले जा सकते, बट वहां पे हाइड्रोपोनिक सेटअप आपका हो सकता है और आप विदाउट पेस्टिसाइड फ्री वेजिटेबल अपनी नीड के अकॉर्डिंग यू कैन ग्रो और यू कैन ईट. अभी ये सेटअप है, ये सेटअप फर्स्ट फ्लोर पे है. उसी है बच्चे, स्टूडेंट्स कोई और क्वेश्चन. सर ये नॉर्मल फार्मर कैसे यूज कर सकते हैं इस हाइड्रोपोनिक को सर, अगर करना चाहे तो सर, उसके लिए क्या क्या सेटअप चाहिए सर, क्या क्या रिक्वायरमेंट, लेस रिक्वायरमेंट क्या क्या चाहिए सर. देखो अगर नॉर्मल फार्मर की अभी हम बात करें, इनिशियली द कॉस्ट ऑफ हाइड्रोपोनिक दैट इज हाई, क्योंकि इसमें आपका पीवीसी पाइप है और मीडियम है, तो वो उसकी कॉस्ट आपकी ज्यादा है इनिशियली. बट अभी हो सकता है कि इन फ्यूचर जैसे पोली हाउस पे या ड्रिप सिस्टम पे गवर्नमेंट सब्सिडी प्रोवाइड करवा रही है, तो इन फ्यूचर हो सकता है कि गवर्नमेंट इस सिस्टम पे भी सब्सिडी प्रोवाइड करवाए. अभी जितनी मेरी नॉलेज है तो राइट नाउ जो गवर्नमेंट है इस पे अभी सब्सिडी नहीं दे रही है. बट अगर आपको फिर भी फार्मर मतलब कम कॉस्ट में अगर इस सेटअप को यूज करना है, तो हम मतलब इसका अल्टरनेट है कि एट द प्राइस ऑफ पीवीसी पाइप हम अल्टरनेट कुछ यूज कर सकते हैं उसमें, मतलब उसका अल्टरनेट है. अल्टरनेट मीन्स कि आपने कोई जैसे एक ट्रे टाइप बना ली, ठीक है, लैंड के ऊपर, ठीक है, उसमें क्या है कि पोलोथीन जो आपका मल्चिंग पेपर होता है उसको आपने यूज किया और उसमें आपने जो वाटर है, वाटर को फ्लो करके मतलब आपने जो सिस्टम है उसकी जो हाइड्रोपोनिक सिस्टम है उसकी जो कॉस्ट है उसको रिड्यूस कर सकते हो. मतलब पीवीसी पाइप के प्लेस पे आप उसको यूज कर सकते हो जिससे आपकी जो कॉस्ट है वो रिड्यूस हो जाएगी. बट इनिशियल जो कॉस्ट है, इनिशियली अभी इसकी कॉस्ट थोड़ी ज्यादा है. डियर ऑल, फीडबैक लिंक हैव बीन शेयर्ड इन द चैट बॉक्स, प्लीज फिल द फीडबैक आफ्टर द वेबिनार इज ओवर. मैम ये क्वेश्चन था. हाँ, यू कैन आस्क. पूछिए बेटा. पूछिए भाई. सर ये जो फार्मिंग है सर, इस जो हाइड्रोपोनिक फार्मिंग है सर, इसको लोग यूज करेंगे क्यों सर, इसके पीछे का एक कारण मतलब कि एक सटीक की बेनिफिट जो बोल सकते हैं सर, क्यों इसके ओर आकर्षित होंगे लोग सर, या क्यों हम इसको बढ़ावा देना चाहिए सर, ये भी एक वजह से. एक तो होंगे सर कि क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए या क्या चीज के लिए. देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है. हाँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है. मतलब अगर इस टाइप के क्वेश्चन हमारे माइंड में आ रहे हैं तो इट मींस आपने वेबिनार को अच्छे से सुना है और आप चीजों को अंडरस्टैंड कर रहे हो, ठीक है. अब
व्हाई वी यूज हाइड्रोपोनिक जबकि हमारे पास ट्रेडिशनल फार्मिंग है. फर्स्ट थिंग, आज की डेट में जो हम ट्रेडिशनल फार्मिंग में कितना वाटर वेस्ट कर रहे हैं, ये आप सभी जानते हैं कि वाटर की जो वेस्टेज है वो कितनी है. बट हाइड्रोपोनिक में आप सिर्फ 20% वाटर में यू कैन ग्रो योर क्रॉप्स. फर्स्ट बेनिफिट. अनदर बेनिफिट, अब हाइड्रोपोनिक में आपको पता है कि आज की डेट में जो आपकी ट्रेडिशनल फार्मिंग है उसमें हम कितना पेस्टिसाइड यूज कर रहे हैं और ये जो वेजिटेबल्स हैं हमारी हेल्थ के लिए कितनी हार्मफुल है. बट इसमें वी आर यूजिंग न्यूट्रिशन जो हमारी हेल्थ के लिए हार्मफुल नहीं है, हम वो न्यूट्रिशन हम इसमें यूज कर रहे हैं. इसलिए कहते हैं कि इसमें जो क्रॉप हम ग्रो करते हैं वो आपकी और ऑर्गेनिक है, लाइक ऑर्गेनिक है, मतलब वो हमारी हेल्थ के लिए, उनमें जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है. जो हाइड्रोपोनिक्स में हम जो जैसे डिलीवरी ऑफ क्रॉप की अगर बात करें, आपका जो ट्रेडिशनल सिस्टम है, पहले फार्मर से आपका मंडी में वेजिटेबल आएगी, फिर मंडी से वो आपकी डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाएगी, डिस्ट्रीब्यूटर से फिर वो जो वेजिटेबल्स हैं फिर वो कॉमन मैन के पास जाएगी. अब ये जो बीच की लेयर है कि मतलब उसमें क्या होगा कि जो क्रॉप है उसकी जो वेजिटेबल्स है उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू खत्म हो जाती है, न्यूट्रिशन वैल्यू कम हो जाएगी या वो इतनी हेल्दी नहीं रहेगी आपके लिए. बट हाइड्रोपोनिक में हम जो वेजिटेबल्स हैं या जो क्रॉप्स हैं हम उसको मिनिमम टाइम में कस्टमर तक डिलीवर कर सकते हैं, मिनिमम टाइम में. और दूसरा इसका मेन एडवांटेज, अब जैसे हम बात करें राजस्थान में क्या है, वहां पे पानी की बहुत कमी है, वहां पे ये टेक्निक बहुत हेल्पफुल है, बहुत ही हेल्पफुल है. अब आपकी जो हिमाचल की बात करें या हिल एरिया है जहाँ पे लैंड आपकी ऊंची नीची है, तो वहां पे हम हाइड्रोपोनिकली कर सकते हैं. सो देर आर लॉट ऑफ एडवांटेज ऑफ दिस टेक्निक. सो दैट्स वाई वी आर मूविंग, जो फ्यूचर है ये जो हाइड्रोपोनिक है वो आपका मतलब नेक्स्ट फार्मिंग का क्या है, फ्यूचर है. सो दैट्स वाई वी आर मूविंग. ये डॉक्टर रीलिमा, यस सर, डॉक्टर रीलिमा, जो हमने जो अभी जो ये सारा किया है ये सब रिकॉर्ड हो रहा है ना? हाँ सर, हो तो रहा है रिकॉर्ड, बट रिकवरी कितनी देते हैं जूम ये डिपेंड करेगा सर लिमिट पे. रिकॉर्डिंग ये देख के चैनल पे डाल देना ताकि स्टूडेंट्स उसे पढ़ लेंगे ना. ठीक है सर, स्क्रीनशॉट भी होगा वो. हां, एंड सर स्टूडेंट्स आर आस्किंग फॉर योर प्रेजेंटेशन. दिलीप सर, दे आर आस्किंग फॉर यू टू शेयर योर प्रेजेंटेशन विद देम इन द व्हाट्सएप ग्रुप. सर आपका हाइड्रोपोनिक का वो क्या है, एक तो जैसे इसके लिए इनिशियल जो कॉस्ट है हाइड्रोपोनिक की वो ज्यादा है, हर फार्मर इसको इनिशियली अफोर्ड नहीं कर सकता. ठीक है, फर्स्ट इज इनिशियल कॉस्ट ज्यादा है, उसके बाद जो रनिंग कॉस्ट है वो इसकी कम है. ठीक है, हर फार्मर के लिए दैट इज नॉट पॉसिबल कि वो एक एकड़ में हाइड्रोपोनिक सेटअप लगाना चाहता है तो उसको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी. दूसरा, इसमें जो मेन प्रॉब्लम क्या हो सकती है, अभी जैसे हमने बात की इलेक्ट्रिसिटी की, इसके लिए रिक्वायरमेंट है इलेक्ट्रिसिटी इन द सेंस कि जो आपका NFT चैनल है या DFT चैनल है, आप पूरे के पूरे सिस्टम में अगर सपोज करो कि आपका वाटर पंप में प्रॉब्लम आ गई या किसी उसमें प्रॉब्लम आ गई, ठीक है, तो अगर वो प्रॉब्लम एक टाइम पे रिजोल्व नहीं की तो आपके पूरे एकड़ में जो सेटअप लगा हुआ है उसमें जो क्रॉप लगी हुई है पूरी की पूरी क्रॉप आपकी डैमेज हो जाएगी. क्लियर? और जो इसमें हम बात करें इसकी गेस्ट स्टूडेंट्स, एनी अदर क्वेरी टू यू सर? एक और क्वेरी है सर. बताइए सर. हाँ बोलिए. एक और क्वेरी है सर कि अगर ये फार्मर हाइड्रोपोनिक फार्मिंग को अपना रहा है सर तो उसका क्या फाइनेंशियली कंडीशन इम्प्रूव हो पाएगा या ट्रेडिशनल जो फार्मिंग कर रहे हैं उनसे बेटर हो पाएगा, तब ना इसके और सर फार्मर जाएंगे सर अगर उनकी फाइनेंशियल कंडीशन नहीं सही रहेंगे तो फिर ये रिक्स क्यों लेंगे, अगर रिक्स लेना भी चाहें या कुछ इसको अपनाना भी चाहें अप्लाई करना. तो अभी अभी जैसे हमारी गवर्नमेंट का जो मिशन है, मिशन क्या है कि हाउ टू डबल द इनकम ऑफ द फार्मर,
सो आप ट्रेडिशनल फार्मिंग की अगर हम बात करें, अभी अब एक एकड़ जैसे फॉर एग्जांपल आपको बता रहा हूँ कि एक एकड़ में जो आप नंबर ऑफ प्लांट है उसकी जो लिमिट है दैट इज वो एक फिक्स है कि आप एक एकड़ में सपोज फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ आपको कि आपने 10,000 प्लांट आप यू कैन ग्रो इन वन एकड़, ठीक है, बट विद द हेल्प ऑफ हाइड्रोपोनिक यू कैन डू वर्टिकल फार्मिंग। वर्टिकल फार्मिंग क्या है कि एक एकड़ में जहां पे आप 10,000 प्लांट ग्रो कर रहे हो, सो विद द हेल्प ऑफ हाइड्रोपोनिक आप वर्टिकली करके आप उसका 10 टाइम ले सकते हो, यानी आपकी जो प्रोडक्शन है आपकी, एक तो इसमें प्रोडक्शन क्योंकि जो आपकी ट्रेडिशनल फार्मिंग है उसमें आपका कंट्रोल, एक तो क्लाइमेट पे कंट्रोल नहीं है, दूसरा आप पीएच पे कंट्रोल नहीं कर सकते, ठीक है, तो इसमें जो आपकी क्रॉप है जैसे कि डायरेक्टर सर ने भी अपनी पीपीटी में दिखाया था कि ट्रेडिशनल में जो आपका जो प्रोडक्शन होगी वो इतनी होगी और जो हाइड्रोपोनिक है उसमें प्रोडक्शन आपकी इतनी होगी, तो हाइड्रोपोनिक में जो आपकी क्रॉप की जो प्रोडक्शन है उससे मच बेटर है, डबल भी है, ट्रिपल भी हो सकती है, ठीक है, और वर्टिकल फार्मिंग से तो आपकी प्रोडक्शन कई गुना हो गई उसमें। तो जब आपकी मतलब एक एकड़ से आप 10 एकड़ की क्रॉप प्रोड्यूस कर रहे हो तो डेफिनेटली आपकी इनकम इंक्रीज होगी, रिटर्न आपको मिलेगा। और मेन जो हाइड्रोपोनिक में जो हम लीफी वेजिटेबल की बात करें जैसे लेट्यूज है, अब ये अगर इनकी बात करें तो मेट्रो सिटी में जैसे दिल्ली है आपका, बेंगलोर है, गुड़गांव है, इन सिटी में जो हाईली न्यूट्रिएंट जो वेजिटेबल्स हैं इनकी जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा हाई है, उसके लिए जो कस्टमर है वो कितना मतलब कस्टमर है वो एक अच्छी मतलब एक अच्छा पे करने को रेडी है, ठीक है, तो वहाँ पे जो हाइड्रोपोनिकली जो लीफी वेजिटेबल है वो ग्रो कर रहे हैं और उसमें कॉमर्शियल उसमें काफी बेनिफिट भी है। तो अभी अभी जैसे मैंने दिल्ली के चारों तरफ तो जो है हाइड्रोपोनिक्स की बहुत यूनिट लगाई हुई है और मार्केट जो है दिल्ली गुड़गांव इट्स ए बिग मार्केट, वहां पैसे की कोई कमी नहीं है और उनको कोई दिक्कत नहीं है, उनको सिर्फ एक क्वालिटी जो है ना प्रोडक्ट चाहिए, क्वालिटी वेजिटेबल चाहिए, हाइड्रोपोनिक से जो जो भी जो जो क्रॉप है वो क्वालिटी प्रोडक्ट होगा, तो इसलिए पैसे की कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें खूब कमा रहे हैं लोग, बहुत पैसा लगा रहे हैं बच्चों, बहुत कमा रहे हैं। पर यूनिट एरिया प्रोडक्शन वर्टिकल ग्रोइंग में पर यूनिट एरिया प्रोडक्शन बढ़ती है, इसीलिए जो है ना पर एकड़ में अगर एक एकड़ में अगर हम वो कल्टीवेट करें ट्रेडिशनल वे से और वर्टिकल वे से अगर एक एकड़ में ये करें तो बहुत पाएगा, बहुत सर। तो इसमें सर रिस्क का चांस मतलब मतलब ये जो होता है सर लेस ग्रोथ होने का मतलब लेस इसका प्रोडक्टिव होने का भी तो चांस कुछ होगा सर, मतलब कि फार्मर लॉस में जा सकते हैं सर अगर ये फार्मिंग करते तो, क्या कंपेयर टू देखिए जैसे मैंने भी बताया था, डॉक्टर साहब भी बताते हैं कि कोई भी चीज स्टार्ट करने से पहले प्लानिंग जरूरी है, आपको ये सारी चीजें हैं कि भाई आप क्या करना चाह रहे हैं, ये मतलब एक आपको एक एंटरप्रेन्योर की जैसे हमने गुरु कृपाल जी को क्यों यहाँ इनवाइट किया था, मतलब एज ए एंटरप्रेन्योर वो कितना पैसा कमा रहे हैं, पैसा उन्होंने लगाया और कमा रहे हैं। ये जो हाइड्रोपोनिक है, मशरूम है, बी कीपिंग है, ये मतलब इस तरह के एंटरप्रेन्योर हैं जिनके अंदर स्पेशल एक पूरी ट्रेनिंग लेके और प्लानिंग करके और आपने जो है ना पैसा कमाना है। मार्केट इज नॉट ए बिग प्रॉब्लम। मैंने बताया था मार्केट में बहुत इतने टेकर्स हैं मार्केट में, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें एक आम फार्मर को आप ये मत समझिए कि कोई भी एक किसान गांव से जैसे वो एकदम से नहीं लग जाएगा, इसमें आप जैसे जो बच्चे जो पढ़ रहे हैं ना जो स्टूडेंट्स, ये इनको थोड़ी नॉलेज लेके एक एंटरप्रेन्योरशिप जो है ना उसके एक एंटरप्रेन्योर बनना पड़ेगा, आपको एक एक उस तरीके से ये चीजें करनी पड़ेंगी। ये आम किसान के लिए तो इट्स वेरी डिफिकल्ट। और इसके लिए अभी जो आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया तो उसी के लिए मैं इसमें थोड़ा सा एड ऑन कर रहा हूँ कि आप इसको कैसे कर सकते हो।
इनिशियली देखो हाइड्रोपोनिक के लिए आपको इसकी नॉलेज होना बहुत जरूरी है। अगर विदाउट एनी नॉलेज विदाउट एनी एक्सपीरियंस आप एक लार्ज स्केल पे हाइड्रोपोनिक तो करोगे तो डेफिनेटली यू विल फेस अ प्रॉब्लम। इनिशियली यू हैव नीड टू टेक एक्सपीरियंस, आपको एक्सपीरियंस को लेना पड़ेगा। एक्सपीरियंस को लेने के लिए आप क्या कर सकते हो कि इनिशियली आप एक छोटा मॉडल बनाओ, एक छोटा सिस्टम, एक छोटा सेटअप बनाओ, उस पे आप अपनी क्रॉप को मतलब जो भी क्रॉप आप ग्रो करना चाहते हो कि आप जिस एरिया में रह रहे हो वहां पे किस क्रॉप की कितनी डिमांड है, मिनिमम कितने क्रॉप का बोलने सेटअप लगाने के लिए सर वो मिनिमम कितने का रहेगा? बस मिनिमम हां जी रिपीट अगेन, कितने का सर रहेगा मैक्सिमम? अगर चाहे तो अगर लार्ज स्केल पे हम करना चाह रहे तो उसके पहले जो सेटअप लगाएंगे सर वो कितने का रहेगा सर? वो तो डिपेंड करता है ना, आपका बजट के ऊपर डिपेंड करता है, आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने जैसे आप कितनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो हाइड्रोपोनिक के लिए, उन सब चीजों पे डिपेंड करता है। कि सपोज करो कि आपने हाफ एकड़ से स्टार्ट किया, अब हाफ एकड़ में आप कितनी प्रोडक्शन ले रहे हो, आप हाफ एकड़ से जितनी प्रोडक्शन होगी क्या आप उस प्रोडक्शन को मार्केट में सेल कर पा रहे हो? तो अभी मैंने आपको बताया कि आप एक छोटे सेटअप से आप स्टार्ट कीजिए। अगर आपको पता है कि आप मतलब इसमें जो प्रोडक्शन करोगे आप उस प्रोडक्शन को इजीली मार्केट में सेल कर सकते हो, ठीक है, आपकी मार्केट मतलब मार्केट अच्छी है, तो आप एक लार्ज स्केल पे इनिशियली भी आप लार्ज स्केल पे जा सकते हो, ठीक है। बट इनिशियली जिसको एक्सपीरियंस नहीं है वो एक छोटा सेटअप लगाए, उसमें अपना एक्सपीरियंस गेन करे, टेस्टिंग करे, टेस्टिंग के बाद पैरेलली अपनी मार्केट वैल्यू बनाए, मार्केट बनाए क्रॉप की, और उसके बाद एक लार्ज स्केल पे जाए। क्योंकि आप जब वन ईयर के लिए या मतलब इनिशियली जब आप उसको करोगे तो आप लोट ऑफ चैलेंजेस भी आएंगे आपके सामने, उन चैलेंजेस को एक्सपीरियंस के साथ वो चीजें ओवरकम होगी और आपकी मतलब मार्केट भी आपने इन मेन टाइम आपने फाइंड आउट कर ली या आपने यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को सेल करना है, तो उसके बाद एक अच्छी आउटपुट आएगी, रिटर्न मिलेगा आपको। देखिए स्टूडेंट्स एक बात सुनिए, ये ठीक है बहुत बढ़िया क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं। First of all, I'm very much thankful to Pahil sir, जिन्होंने मुझे आज मौका दिया है आप सबके सामने अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। तो जैसे कि Pahil sir ने हमें बता ही दिया है कि जो हाइड्रोपोनिक है वो से वर्क करता है और इसमें कौन कौन सी जैसे कैसे कैसे हम न्यूट्रिएंट्स को करते हैं, और डॉक्टर दिलीप जी भी कुछ एक्सपीरियंस अपना शेयर कर रहे थे कि कौन कौन से मॉडल्स हैं जिनमें हम हाइड्रो के थ्रू प्लांट्स को ग्रो कर सकते हैं। हाइड्रोपोनिक में मैं आपको फर्स्ट ऑफ ऑल ये चीज बताना चाहता हूं कि जो भी प्लांट्स हमने ग्रो करने हैं उसी के बेस पे हाइड्रोपोनिक का सेटअप लगता है, क्योंकि कुछ प्लांट्स होते हैं जिनकी रूट्स बहुत लंबी होती हैं, कुछ प्लांट्स होते हैं जो बेल टाइप होते हैं, उनकी रूट्स लंबी नहीं होती बट वो खुद एक बेल की तरह होते हैं। तो हर एक प्लांट के लिए हमने अलग अलग स्ट्रक्चर फॉलो करना पड़ता है हाइड्रोपोनिक में, ये नहीं है कि मिट्टी की तरह आप हर एक के लिए एक सेम स्ट्रक्चर फॉलो कर लोगे। इसमें यही चीज है कि आपको क्रॉप टू क्रॉप अपना स्ट्रक्चर वेरी करना पड़ेगा, इसीलिए ही उसकी ग्रोथ जो है वो रेगुलर रहेगी और ठीक तरीके से वो काम कर सकता है। जैसे मैम आपने प्रेजेंटेशन में तो सारा कुछ ही देख ही लिया है, मैं आपको एक लाइव प्रोजेक्ट जो हमारा चल रहा है मैं आपको वो दिखाने जा रहा हूं। तो एक मिनट सर, ये हमारा NFT सिस्टम है जो आप ये कह सकते हो कि एशिया का सबसे बड़ा ब्रह्मी का मेडिसिनल प्लांट्स का सबसे बड़ा यूनिट होगा। इसमें हमने ब्रह्मी के प्लांटेशन की हुई है, अगर आप ध्यान से देख पाओ तो ये प्लांट्स लगे हुए हैं ब्रह्मी के। आप गुरुकृपाल जी मैं आपको बीच में टोक रहा हूँ, आप अपना ये कहाँ पे है ये थोड़ा बता दें, ये कहाँ पे है आपकी जगह? ये सर पंजाब में है, चंडीगढ़ के पास है ये लगा हुआ है यूनिट। हाँ जी, तो इस वो प्लांट्स जो है वो ब्रह्मी, और इस आगे जो एक सेटअप हमारा और भी है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, बट उसमें अभी प्लांटेशन अभी हुई नहीं है, वो रेडी टू प्लांटेशन है, उसमें हम मिंट कर रहे हैं।
मिंट की हमारे पास 4 वैरायटीज हैं जो हम यहाँ पे लगाएंगे। स्टूडेंट्स आप प्लीज थोड़ा सा कंसंट्रेट करोगे तो मैं आपको थोड़े से क्वेश्चंस भी पूछेंगे, हमारी जो प्रेजेंटेशन होगी और भी इंटरेक्टिव हो जाएगी। ये ब्रह्मी का सेटअप है और ये हमारा मिंट का सेटअप है, आप सारे देख सकते हो। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। पाइप्स लगी हुई है और इसमें भी पाइप्स लगी हुई है, बट नंबर ऑफ पाइप्स में थोड़ा सा डिफरेंस है। वो इसीलिए है कि जो ब्रह्मी का प्लांट होता है वो ऐसे बेल की तरह होता है, जैसे ये है, तो ये नीचे को बढ़ता रहता है। जो मिंट का प्लांट होता है वो ऊपर की तरफ जाता है, इसीलिए हमने पाइप में गैप दिया हुआ है। इसमें एक साइड में लगभग 13 पाइप हैं और उसमें एक साइड पे सिर्फ 7 पाइप हैं, क्योंकि जो मिंट का प्लांट होता है वो बड़ा होता है, तो हमने उसमें डिफरेंस देना पड़ता है पाइप टू पाइप, ताकि प्लांट प्रॉपर ग्रो कर सके। इसमें एक चीज आपको और देखोगे कि प्लांट टू प्लांट जो डिस्टेंस है वो बहुत ही कम है, वो भी प्लांट की तरह ही, जैसे जितना बड़ा प्लांट होगा उसी तरह ही वो उसको स्पेस चाहिए ग्रो होने के लिए। जैसे नेक्स्ट जो यूनिट है हमारा वो तुलसी का है, तो तुलसी में भी हमारे पास लगभग 20,000 प्लांट है, जिसमें हमारे पास 3 वैरायटीज है जो तुलसी की, जो हम यहाँ पे लगा रहे हैं। नेक्स्ट एक यूनिट है हमारा और भी, उसका भी काम चल रहा है। ये तुलसी की वैरायटी है जो हम वहां पे, ये सीडलिंग ऑलमोस्ट रेडी है, और एक ये वैरायटी है, ये हमारे पास मिंट है, और ये है आपने शायद सुना होगा, ये चिया सीड्स, वे भी हम हाइड्रोपोनिक में ही कर रहे हैं। तो जैसे जो प्लांट्स हैं, जैसे मैं तुलसी की बात कर रहा था, तो तुलसी के जो प्लांट्स हैं उनमें जो प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस है वो हमारा तकरीबन 1 फीट का डिस्टेंस है, क्योंकि प्लांट जो तुलसी का प्लांट है वो बहुत ज्यादा फैलता है, तो इसीलिए उसको ग्रो करने के लिए स्पेस ज्यादा चाहिए। तो ये हमारा मतलब सेटअप था। इसमें एक चीज मैं और ऐड कर सकता हूँ, क्योंकि जैसे ये स्ट्रक्चर है तो इसमें ये वर्क कर रहा है, जैसे ये इसका इनलेट है, इसमें से ये पानी का इनलेट जा रहा है पाइप्स में, फेस करनी पड़ी। उसमें कुछ प्रॉब्लम ऐसी थी जो टेम्परेचर के रिगार्डिंग थी, यही किया था, जो लिटरेचर है उसमें मेंशन किया हुआ कि आप पाइप में कुछ वाटर का लेवल अटेन करके रखें, बट हमारे यहाँ पे क्या होता है कि जो जब हम उस वाटर लेवल को अटेन करते हैं तो नॉर्थ इंडिया में जो टेम्परेचर है बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करता है, या तो सीधा ही 45 पे चला जाता है या सीधा ही 3-4 डिग्री पे आ जाता है। तो जब आप पाइप में उस पानी को स्टोरेज करोगे, अगर आपका प्रॉपर एनवायरमेंट है जो वो प्रॉपरली आपने उसको कंट्रोल नहीं किया, तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं प्लांट्स की रूट्स के रिलेटेड, क्योंकि आपका जो पानी का टेम्परेचर है वो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करेगा, वो कभी अप हो जाएगा कभी डाउन हो जाएगा, तो प्लांट को समझ नहीं लगेगी कि वो किस कंडीशन में है, किस एनवायरमेंट में है। तो आपको मेन फोकस करना है टेम्परेचर को, जो पानी का जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करने पे। दूसरी चीज ये है कि एक मेजर प्रॉब्लम आती है न्यूट्रिएंट्स की, तो मैं आप सबको यही सजेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप अपने हाइड्रोपोनिक में जाने से भी पहले आप एक डेमो प्रोजेक्ट पे जितना आप अपने न्यूट्रिएंट्स को रिफाइन कर सकते हो वो करो, क्योंकि रिफाइन करोगे आपकी क्रॉप उतनी ज्यादा बढ़िया रहेगी। तो ये नहीं है कि आप हाइड्रोपोनिक स्टार्ट कर रहे हो और आप ये सोचो कि परचेज कर लूंगा मार्केट से रेडीमेड, तो वो आपकी रीच से बाहर हो जाएगा प्रोजेक्ट, वो कभी भी वायबल नहीं बैठेगा। आपको उसको अगर हाइड्रोपोनिक को करना है तो
आपको अपने न्यूट्रिएंट्स खुद बनाने पड़ेंगे। ये दो तीन चीजें हैं जो मेन है, जिसको जो जिसके ऊपर हाइड्रोपोनिक पूरा काम करेगा। बाकी जो स्ट्रक्चर है वो आप कोई भी फॉलो कर सकते हो, आप बकेट टाइप में जा सकते हो, इजी है। आप एनएफटी में जाओ, आप डीप वाटर कल्चर में जाओ, किसी भी टेक्निक में जाओ, बट आपको दो तीन चीजें यही है कि एक तो टेम्परेचर, रूट्स का टेम्परेचर मेंटेन करना है, दूसरी चीज ये है कि आपको न्यूट्रिएंट्स जो है वो आपको अपने रिफाइन करने पड़ेंगे और अपने ही बनाने पड़ेंगे। इस स्ट्रक्चर के बारे में भी हो गया, न्यूट्रिएंट्स के बारे में मैंने आपको बता। अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हो मुझसे। स्टूडेंट्स भाई, स्टूडेंट्स जो गुरुकृपाल सर, सर हेलो स्टूडेंट्स, सर सुनाई पर, सर सुनाई पर शहबाज, शहबाज आपकी साइड पे भी नेटवर्क एरर है बच्चे। हेलो सर, आप न्यूट्रिएंट्स कैसे बनाते हैं, कौन कौन से केमिकल से जो है न्यूट्रिएंट बनाते हैं? दो तीन चीजें हैं, दो तीन टेक्निक्स भी हैं इसमें, जैसे एक्वापॉनिक हो गया, एरोपॉनिक हो गया, हाइड्रोपॉनिक हो गया। एक्वापॉनिक में तो आप फिशेज यूज करते हो, हाइड्रोपॉनिक में हमें टोटली केमिकल कंपोजिशन में जाना पड़ता है। रिप्लाई कर देंगे। स्टूडेंट्स आप चैट में डालिए बच्चा, जिसकी क्वेरी है यू कैन राइट इन द चैट बॉक्स, आई विल आस्क द क्वेश्चन। ओके और दूसरा इसकी कॉस्ट कितनी आती है जो है एक मतलब जो है हाइड्रोपोनिक की? सर इनिशियल इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा है, बट अगर मैं उसको कंपेयर करूं ट्रेडिशनल फार्मिंग से, जैसे कि ट्रेडिशनल फार्मिंग में क्या होता है, अगर आपको 4 acres की भी फार्म करनी है तो आपको कौन कौन सी चीजें चाहिए? आपको ट्रैक्टर चाहिए, आपको वेरियस इक्विपमेंट चाहिए उसके एग्रीकल्चर के, जिससे आप फार्मिंग कर सकते हो। तो उसको मिला के और हाइड्रोपोनिक को मिला के, तो अगर मैं कंपैरिजन करूं तो ये ज्यादा आपको कॉस्टली नहीं पड़ेगा। बट अगर आप इसकी कॉस्टिंग निकालो तो स्टार्टिंग की कॉस्टिंग ज्यादा होती है, बट इसकी रनिंग कॉस्ट है जो वो बहुत ही कम होती है। मेन फायदा आपको जैसे आप अगर मेडिसिनल प्लांट्स में, अगर आप मुझसे पूछो क्यों आए हो, तो मेन फायदा यही है कि मेडिसिनल प्लांट्स में आपकी जो ईल्ड आती है वो ऑल अराउंड द ईयर है, आपको पूरा साल यील्ड मिलेगी। सर देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम स्टूडेंट मनीष, ही इज आस्किंग व्हाट विल बी द स्टेटस ऑफ वाटर जो आपका स्टडी और रनिंग है वो कम हो जाएगा। सर एक क्वेश्चन है मनीष से स्टूडेंट की ओर से, ही सेइंग कि वाटर का जो स्टेटस है दैट विल बी स्टडी और रनिंग, हमें उनके अंदर पानी रनिंग फॉर्म में रखना है या वो स्टडी फॉर्म में रहता है, थोड़ा रहता है? मैं ऑलवेज प्रेफर करता हूं कि आप उसको जितना रनिंग फॉर्म में रखोगे आपकी क्रॉप उतनी बढ़ती है, बेटर रहेगी। रनिंग फॉर्म का मतलब ये नहीं है कि आप उसको 24 आवर्स ही रनिंग में रखोगे, क्योंकि जब आप कमर्शियल स्केल पे जाओगे तो उसका जो पंप्स हैं वो बड़े हो जाते हैं, तो उसको आपको अगर 24 आवर्स चलाना पड़ेगा तो वो आपका खर्चा और भी इंक्रीज हो जाएगा। तो आप उसको साइकल्स में ब्रेक कर सकते हो, जैसे ऑन ऑफ करवा सकते हो, वो बहुत सारे इक्विपमेंट हैं जिनसे आप वो कर सकते हो। ओके, जैसे 1 आवर सर रन कर दिया वाटर, देन 2 आवर्स के लिए स्टॉप कर दिया, फिर रन कर दिया, एंड वी कैन डू लाइक दैट। Yes. नहीं, ये मिनट्स की गेम होती है, आप सेकंड्स में रन करोगे और मिनट्स में बंद करोगे। ओके ओके ओके। और यू कैन आल्सो यूज टाइमर। ओके सर, टाइमर आल सर। एक और स्टूडेंट है हेमंत की ओर से, उन्होंने कहा है कि हम अपने अपने न्यूट्रिएंट्स कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। न्यूट्रिएंट्स प्रिपेयर करने के लिए पहली बात तो ये है कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बना बनाया न्यूट्रिएंट्स और रेसिपी आपको कोई नहीं देगा, आपको इस पे मेहनत ही करने पड़ेगी। जिसका भी होगे तो मेरे भी 3 पेटेंट फाइल्ड है, तीनों पेटेंट जो है वो मेरे न्यूट्रिएंट्स के ऊपर ही है। ओके सर, तो इसमें मतलब आपका कहना है कि आपको खुद ही जो है ये प्लान करके
और अपना जो है न्यूट्रिएंट का सॉल्यूशन बनाएंगे थोड़ा, तो वो ज्यादा बेटर रहेगा। अगर आप नेट से सर्च करोगे सर, बच्चे नेट से सर्च कर सकते हैं, उसमें टोटल जो न्यूट्रिएंट्स हैं जो वो पड़े हुए हैं उनकी सिर्फ कंपोजिशन आपको सेट करनी है, किस किस कंपोजिशन में वो जाने। अगर आप वो थोड़ा सा ही मेहनत करेंगे तो वो इजीली इनको बना सकते हैं। मेन चीज हाइड्रोपोनिक में न्यूट्रिएंट्स ही है। हाँ, मेन न्यूट्रिएंट्स ही है। यस सर, वो कह रहे रफ कॉस्ट अगर हम 1 acre of प्लॉट में ये ग्रो करते हैं तो 1 acre प्लॉट के लिए रफ कॉस्ट क्या रहेगी? वो फिर डिपेंड करेगा कि आप कौन सी क्रॉप में जाना चाहते हो, कौन सी क्रॉप में जाना चाह रहे हैं आप। कोई भी एक मॉडल जस्ट आप अपना जो है मतलब आप मॉडल आप बता दी है? जैसे मैं एक एक एक, एक 1000 स्क्वायर मीटर की मैं बात कर रहा हूँ, इट्स अराउंड 1/4 ऑफ 1 acre। तो इसमें 90,000 1 lakh के करीब प्लांट्स हैं ब्रह्मी के। अगर मैं मिनट के लगाऊं तो मिनट के आपके 45,000 है आधे। अगर मैं तुलसी के लगाऊं तो तुलसी के 20,000 है। जो वेरिएशन है क्रॉप का डिपेंड करेगा कि आप कौन सी क्रॉप लगाना चाहते हो। तो जो हमने कॉस्टिंग निकाली है, हमने कॉस्टिंग एरिया वाइज नहीं निकाली, हमने कॉस्टिंग निकाली है इसकी प्लांट वाइज, आप कितने प्लांट्स लगाते हो उस पे इसकी कॉस्टिंग डिपेंड करेगी। तो आप किसी एक किसी एक ब्रह्मी की कॉस्टिंग बता दीजिए। ब्रह्मी की अगर मैं कॉस्टिंग Yes, sir, we'll join again at the same link. Sir, we will join again at the same link. ये starting की sir है। एक बार आप बंद कर दीजिए। उसके बाद join करना पड़ेगा। Sir, अभी है 10 minutes. Sir, 10 minutes है। अच्छा, 10. अगर आप उसकी मार्केट सेट कर रहे हो, जैसे हमारा मार्केटिंग का कंसेप्ट थोड़ा सा डिफरेंट है, हम रॉ मटेरियल को कभी भी मार्केट में नहीं लेके आते। जो मेरी कंपनी है उसी के, मेरी कंपनी के प्रोडक्ट निकलेंगे। इसी ब्रह्मी का मैं एक प्रोडक्ट निकालूंगा रिचमेंट, जो कि न्यूट्रासिटिकल प्रोडक्ट। अच्छा। ड्रॉप्स आएंगे, इसी कंपनी का मिंट टी आएगी। ऐसे कंसेप्ट से हम कभी भी रॉ मटेरियल में नहीं जाएंगे, क्योंकि जो नेक्स्ट फ्यूचर आ रहा है फार्मा वो प्रोसेसिंग में का आएगा, वो कभी भी रॉ मटेरियल का नहीं आएगा। अगर आपको एग्रीकल्चर को प्रॉफिट में लेके जाना है तो आपको प्रोसेसिंग में जाना पड़े। इसका एग्रीकल्चर किसी भी वे से एडिशन एंड प्रोसेसिंग, इसी आप अगर अखबारों में पढ़ा होगा आपने। हेलो, हाँ जी सर। हेलो, हाँ जी सर, आ रही आपकी आवाज। अच्छा, मैं ये बता रहा हूँ, अगर आपने पढ़ा होगा ये फार्मर्स बिल भी अगर आपने सुने होंगे, जो है फार्म गेट प्रोसेसिंग पे सबसे ज्यादा मतलब जो है ना वो बताया जा रहा है कि फार्म गेट प्रोसेसिंग इज दी ओनली प्रॉफिटेबल वेंचर। तो इसी तरह का जो है ना आपको प्रोसेसिंग में, जैसे गुरुकृपाल जी बता रहे हैं, जरूरी है ये प्रोसेसिंग के अलावा। सर, ऑनलाइन मार्केटिंग, मुझे आवाज नहीं आ रही किसी की भी, मैं एक बार दोबारा रिजॉइन। हेलो हेलो, हाँ जी गुरुकृपाल सर, हमें आ रही है आपकी आवाज।
वो लेफ्ट कर दिया सर, उन्होंने वापस ज्वाइन करेंगे, वेट करते हैं। आप इसकी मार्केटिंग कैसे ऑनलाइन करते हो या आपका टाई अप है अलग अलग? नहीं सर, हमारी एक डायरेक्ट सेलिंग मार्केटिंग कंपनी है वेलविज। हेलो, तो उसी मैम, हाँ 100 से ऊपर नहीं करता ये ज्वाइन अप, मैं नहीं कर सकती, पहले कर लेते हैं, अभी स्विच को रिमूव करती हूँ। हाँ, वो फिर जैसे ही एक बार आपका निकल गया ना तो दोबारा कोई बच्चा ज्वाइन कर जाता है ना मैम बाद में। हाँ मैम प्लीज प्लीज कैरी ऑन। कृपाल सिंह जी, सर हमारी एक मार्केटिंग कंपनी है वेलविज, जिसके थ्रू हम सारा मार्केटिंग का काम करते हैं, और ये डायरेक्ट सेलिंग मार्केटिंग है, जैसे एमवे या हर्बल लाइफ वगैरह कंपनीज काम करती हैं, वैसे ही हमारी कंपनी भी काम करती है। इसमें हम काम करने वालों को भी, जो बायर्स हैं उनको भी आगे, जैसे होती ना मल्टी लेवल मार्केटिंग का काम वो करते हैं, उसी में सारी की सारे सेल जाती है। तो ऑनलाइन मार्केट बहुत बड़ी है, थोड़ा सा उस पे वर्क करना पड़ता है। ऑनलाइन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों करते हैं? जी सर, जी सर। नहीं आपको मतलब नहीं, आपने जैसे अभी बताया, आप जो है ज्यादा प्रोसेस जो है ना, आपका जो जो भी प्रोडक्ट है आप अपना प्रोडक्ट बना के ही वो करते हैं मार्केटिंग। जी, आप जी मार्केट सर, में वो बेटर, बहुत बढ़िया स्ट्रेटेजी। अच्छा गुरु कृपाल जी, आपका ये चंडीगढ़ से कितनी दूर है, किधर की कौन सी जगह पे? सर ये खरड़ जो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है, 10 किलोमीटर चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के आसपास है। सर वो जी जी सर, जी सर। अच्छा, रोपड़ को जाओ रस्ते में आता है, रोपड़ को जाओ रस्ते बिल्कुल में आता सर। है। चलिए अभी तो कोरोना काल चला हुआ है, जब हम थोड़ा सा वो जब ये कोरोना के केसेस कम हो जाएंगे तो देन अगेन मतलब हम आपको कांटेक्ट इसलिए करेंगे कि भाई हम अपने स्टूडेंट्स की एक विजिट जो है ना वो आपके आपकी जो जगह है, आपका जो फार्म है उस पे करवाएंगे। चलिए आप यू प्लीज कंटिन्यू। सर मेरी तरफ से खत्म हो गया। मेरी तरफ से खत्म हो गया। अगर किसी को क्वेरी है तो आप मुझसे क्वेश्चंस पूछ सकते हो। अच्छा चलिए, वेरी गुड, थैंक यू सो मच। वरिधिमा सर हो गई क्वेरी, बच्चों ने पूछ लिए काफी सारी आई थिंक। नहीं तो वो क्वेश्चन है वो आप इनसे पूछिए, हां जी सर, जो स्टूडेंट्स के आए हैं ना, एक एक करके वन बाई वन यू कैन आस्क। The students are saying, how can we recognize the need of specific nutrients with time period? हमें टाइम के साथ कैसे पता लगेगा कि ये न्यूट्रिएंट जो है ये कम हो गया है या ये डलने वाला है ज्यादा है, वो आइडेंटिफाई कैसे करेंगे? जो प्लांट है, पहले तो आपको प्लांट की साइकोलॉजी पढ़नी होगी। अगर आप एग्रीकल्चर में हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो प्लांट है उसके पास ब्रेन होता है, वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होता है, उसको जो भी डेफिशिएंसी होगी वो अपने लीफ के थ्रू आपको पेश कर देगा कि मुझे ये डेफिशिएंसी है, आप इस चीज को मुझे दो। जैसे आप ह्यूमन बॉडी है तो ह्यूमन बॉडी में आपको कैसे पता चलता है कि मुझे आयरन डेफिशिएंसीज आर शोन ना, सेम वीकनेस आ जाती है या आपको कुछ आपकी बॉडी आपको, हाँ तो ऐसे ही प्लांट्स भी आपको शो करते हैं कि मुझ में ये चीज है, हर एक सिम्टम्स उसके लीव्स के थ्रू आपको शो हो जाता है। दूसरा क्वेश्चन पूछिए। स्टूडेंट्स आई वांट टू शेयर दैट यू शेयर योर एक्सपीरियंस व्हाइल मार्केटिंग द क्रॉप्स व्हिच आर ग्रोन थ्रू हाइड्रोपोनिक्स। जो क्रॉप्स आप हाइड्रोपोनिक्स से करते जब उनको मार्केट में लेके जाते हैं तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहता है सेल का? मैं जैसे मेरे दो प्रोजेक्ट हैं, एक तो ये चंडीगढ़ में, एक मोगा में लगा हुआ है जहां से हमने स्टार्ट किया था। Okay. तो वहां पे मेरे पास बहुत सारी वेजिटेबल्स लगी हैं,
जिसको हम जैसे मेन हमने जो स्टार्ट किया था वो टमेटोज से किया था, तो टमेटोज की जो हमने क्वालिटी अचीव की वो ऐसी क्वालिटी थी कि आप टमेटोज को अगर एक मंथ के लिए रख दोगे फ्रिज में तो वो खराब ही नहीं होगा, उसकी शेल्फ लाइफ इतनी ज्यादा बढ़ जाती है। रेस्पेक्टेड पार्टिसिपेंट्स एंड लर्न प्रोफेसर, आई डॉक्टर शेरोन खान, कॉन्ग्रेचुलेशन टू एवरीवन फॉर दिस वंडरफुल वेबिनार। इट इज माई प्लेजेंट responsibility to present a vote of thanks. First of all, I am grateful to our respected chairman of our university who has always encouraged us to undertake academic research and arrange webinars, conferences and symposiums. Worthy chairman sir has provided us the best environment and infrastructure. Faculty is always helped and appreciated for doing research in their areas of research. We are fortunate in having a senior academic as our director, Dr. V.S. Pahil, who has always shown commitment and solidarity. Director sir spent the best part of day in promoting academics in the campus. My sincere gratitude to his good self. From whole agriculture department, I give special thanks to our speaker, Mr. Gurkirpal Singh, sir, for giving so much practical knowledge and live demo project of Brahmi plant. Thank you, sir, for your valuable time. I am grateful to establishment and academic wings of our university. This webinar has made successful through the effort of our senior professors, Dr. Ishwar Singh, Dr. P.K. Joshi, and Dr. Dalip Kamboj. I will be forgetting my duties if I don't thank my valuable colleagues, Dr. Riddhi Maria and Dr. Babli, Dr. Pooja, Dr. Manju, Dr. Sahil. Last but not least, my heartfelt gratitude to the paper presenter and participants. They have provided valuable contents which we will continue to think in calculate in our persons to become better teachers and researchers. I thank all of you. Thanks. चलिए अब करिए रेदिमा। हाँ यार, थैंक यू ऑल ऑफ यू फॉर गिविंग। एक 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 और अनाउंसमेंट कर दें भाई, अभी सब सब जुड़े हुए हैं। थैंक यू ऑल द पार्टिसिपेंट्स, और हम जो है जून के महीने में जो है वी विल ऑर्गेनाइज टू मोर वेबिनार, one on mushroom production and technology, and the second webinar will be on the beekeeping technology. So in the month of June, just after the exams are over, we will organize these two webinars, and likely in the month of July also we will organize two webinars on different topics. We will announce